हेलो गाइस, मॉर्निंग। और आज रेनी डे और कुछ देर बाद बारिश ख़त्म हो जाएगा मुझे लग रहा है। और उसके बाद ही मैं ब्लॉग करने जाऊंगा। पहला ब्लॉग होगा आज। और आज छोटा सा ब्लॉग होगा, बहुत शॉर्ट ट्रायल लाइक। अगर चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब कर दो। हाय गाइस, आज हम ब्लॉग करने वाले हैं और बाइक का ब्लॉग होगा आज। बहुत ही अच्छा होगा। वेलकम टू माय चैनल द ऑनेस्ट बाइक रिव्यू। और मास्क पहने हुए हैं। चलिए ब्लॉग शुरू करते हैं। देखो यार, शनिवार है अभी और लॉकडाउन के बाद ही लॉकडाउन अभी हो रहा है। अभी लॉकडाउन खोलने वाला है तो अभी देखो कितना बाइक है, कितना रास्ते में कितना भीड़ बढ़ गया है। ये रास्ता एकदम सुनसान था कुछ दिन पहले। आज देखो यार क्या हो रहा है। देखो वो स्कूटी चलाना भी सीख रहा है। मेरे पीछे मेरा दोस्त है, मैं उसे दिखा नहीं सकता क्योंकि वो ही कैमरा कर रहा है। एक्शन कैमरा लेने से मुझे लगता है कि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ले लूँगा, जल्दी ले लूँगा। थोड़ा सा छोटा सा ब्लॉग है ना, आज पहली बार कर रहा हूँ। इधर जाओ, राइट लेफ्ट साइड। ओके चलो लेफ्ट साइड ही चलते हैं। रास्ते में कितना भीड़ है भाई, बहुत भीड़ है रास्ते में। देखो यार, कैमरा में भी स्टेबलाइजेशन नहीं है इतना कि मैं एकदम स्पष्ट देख सकता हूँ और दिखा भी सकता हूँ आप लोगों को। फिर भी दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरा दोस्त बहुत हाथ स्टेडी रहने की बहुत कोशिश कर रहा है। सीसी का बाइक है। इसका पिकअप देखिए कैसा है कि मैं जा रहा हूँ, मेरा बाइक 40 के ऊपर चल रहा था तो उसका बाइक भी 40 के ऊपर चल रहा था। तो मैं उसको उसके पास मेरा बाइक लेकर
ज़्यादा है, इसलिए उसके पास नहीं लेकर गया वो छोटे हैं। कैलिबर को लेकर मैं एक रिव्यू दूंगा, ज़रूर दूंगा। कुछ दिनों का अंदर ही मैं रिव्यू दूंगा, ठीक है। भैया थोड़ा रुक जाइए। बाइक है ना, 2 व्हील में चल रहा है, इसलिए बहुत डर लगता है। अगर 4 व्हील होता, अगर 4 व्हीलर होता तो मुझे इतना परेशान नहीं होता। बाइक है ना, इसलिए। देखो यार, बकरी भी आ रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है कि जो आज का जो आज ज़्यादा धूप भी नहीं है और बाइक मौसम भी बहुत ही अच्छा है, इसलिए काम करने में मज़ा ही कुछ और लग रहा है। बहुत ही अच्छा लग रहा है। कैसा चाह यहाँ पर अगर कोई भी चाका जो है ना, तो वो हॉर्न नहीं देगा। इसका बाप का रोड है ना, इसलिए हॉर्न नहीं देगा। ऐसा जाएंगे कि मतलब वही शहर है। हम लोग तो जुए हैं ना,